तो गाइस हम लोग सोच रहे थे कि साला मेरा मकई का जो खेत में है, ये मकई छील छील के खा कौन रहा है। देख सकते हैं पूरा मकई जो है छील छील के यही पक्षी लोग खा जा रहा है। ये तो क्या करेंगे गाइस, खाने दो, कोई बात नहीं। ये भी कहाँ इसको दाने मिलेंगे इस गर्मी का मौसम में। मस्ती कर रहा है, खाने दो गाइस, कोई बात नहीं, हम इसको हड़काने वाले नहीं हैं।